सर ये आपका बिल। ठीक है, ये 500 रुपये हैं और 50 रुपये आपकी टिप है। क्या हुआ, और चाहिए क्या? सर 20 रुपए और मिल जाते तो अच्छा होता। सिर्फ 20 रुपये? मुझे लगा आप 100-200 मांगोगे। सिर्फ 20 रुपये क्यों मांग रहे हो? सर मेरी एक छोटी सी बहन है, उसके लिए मुझे रोज दूध ले जाना पड़ता है और यहाँ हफ्ते में पैसे मिलते हैं। 20 रुपए ज्यादा आपसे इसलिए मांग रहा हूँ ताकि मैं उसके लिए आज का दूध ले जा सकूँ। अच्छा, सर मेरे घर की जिम्मेदारी सिर्फ मेरे ऊपर ही है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप जैसे जिम्मेदार भाई भी इस दुनिया में हैं। ये 20 रुपये तो आप रखिए और ये 500 रुपये भी आप रखिए। आपको पूरे हफ्ते तक दिक्कत नहीं आएगी और किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मैं नेक्स्ट वीक फिर से आऊँगा और आपको 500 रुपये फिर से दे दूँगा। ये वीडियो पर कितने स्टार दोगे आप?